বেকারদের স্বনির্ভর করার লক্ষ্য নিয়ে ত্রিপুরার স্বশাসিত জেলা পরিষদ আজ এক বিশেষ উদ্যোগ নিল রাজধানীর স্বামী বিবেকানন্দ ময়দানে আয়োজিত অনুষ্ঠানে প্রায় দুইশটি অটো বেকারদের মধ্যে বিতরণ করা হয় উদ্বোধনে অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন মহারাজা কিশোর দেববর্মন ত্রিপুরার স্বশাসিত জেলা পরিষদের সিআইএম পূর্ণচন্দ্র জমাতিয়া মন্ত্রী বর্ষকিত দেবর্মা ইএম কমল কলই বিধায়ক রঞ্জিত বর্মা এবং জেলা পরিষদের অন্যান্য উচ্চপদস্থ কর্মকর্তারা স্বশাসিত জেলা পরিষদের পক্ষ থেকে বলা হয়েছে এই উদ্যোগের মাধ্যমে বেকারদের কর্মসংস্থান নিশ্চিত করা এবং তাদের আর্থসামাজিক স্বনির্ভরতা বাড়ানোই মূল লক্ষ্য রিপোর্ট নিউজ तो ये पहले भी हमने सिकला हम किया था और इस बार भी हम लोग आज 161 सौ सिक्सटी वन ऑटोज़ डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं आने वाले दिन में आने वाले दिन में हम लोग 1600 सौ ऑटोज़ डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं टू यूथ जिनको आ, मतलब कि उनका इनकम बढ़ाने के लिए उनके फैमिली का इनकम बढ़ाने के लिए ये हमने पूरा शुरू किया है और मैं होप करता आशा करता हूँ कि आने वाले दिन में नॉट ओनली ऑटोज़ जैसे कि हमारे किसान लोग हैं जो गांव से आकर अपना वेजिटेबल्स सब्जी फिश ये सब बेचते हैं तो वहाँ में कोल्ड स्टोरेज लगाकर उनके लिए भी हम लोग हेल्प करें आ, बहुत यूथ है जो टूरिज्म में जाना चाहते हैं आने वाले दिन में उनको पैसेंजर व्हीकल देकर भी उनका आमदनी बढ़ाएं क्योंकि सब लोग गवर्नमेंट जॉब से तो गवर्नमेंट का नौकरी नहीं मिलेगा लेकिन अगर हम लोग सेल्फ ओनरशिप ऑनटरप्रोनरशिप करने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा